गुड मॉर्निंग। आज का टॉपिक है बैक्टीरियल डिजीज़ का डिप्थीरिया और कुकर खांसी। लगभग एक से संक्रमण होते हैं। डिप्थीरिया कॉर्नेबैक्टीरियम डिप्थीरी कॉर्नेबैक्टीरियम डिप्थीरी नामक जीवाणु के द्वारा होता है। कॉर्नेबैक्टीरियम डिप्थीरी ये जीवाणु क्या करता है, जो हमारा श्वसन मार्ग होता है, श्वसन मार्ग, ग्रसनी, ठीक है ना, और श्वास नलिकाएं, ठीक है, इनको इफेक्टेड कर देता है। और इसमें जो श्वसन मार्ग होता है, श्वसन मार्ग पर मटमैले सफ़ेद रंग की एक झिल्ली का आवरण चढ़ जाता है और इसके कारण, झिल्ली के आवरण के कारण जो वायु मार्ग है, श्वसन मार्ग है, उसमें वायु मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस बहुत मुश्किल से ली जाती है, प्रेशर लगा के सांस लेता है मरीज। तो इस प्रकार का इसमें प्रॉब्लम्स आता है। और संक्रमण ये होता है जैसे छींकता और खांसता, यानी इस बीमारी में खांसना छींकना ये सब होता है। तो छींकने खांसने से जो एयर ड्रॉप्स होती हैं, बिंदु कण, वो बिंदु कण वायु के माध्यम से, जब अस्वस्थ व्यक्ति छींकता है, इस बीमारी से, डिप्थीरिया से पीड़ित व्यक्ति जब छींकता है, तो वो एयर ड्रॉप्स वायु के द्वारा दूसरे स्वस्थ व्यक्ति में सांस के जरिए प्रवेश कर जाते हैं और ये संक्रमण हो जाता है। तो उपचार इसका मेन ये है कि तो डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए। इसके लिए मेन है उपचार में ये एंटी सीरम का इंजेक्शन दिया जाता है और टीका लगवाया जाता है। डीपीटी का टीका लगता है दोनों बीमारियों में, कुकर खांसी में भी और डिप्थीरिया में भी डीपीटी का टीका लगवाया जाता है और एंटी सीरम दिया जाता है। रोकथाम, एक तो सबसे चीज़ है कि व्यक्ति को, जो इससे संक्रमित व्यक्ति है, उसको जो है क्वारंटाइन करना चाहिए, अलग रखना चाहिए, मास्क लगाना चाहिए, और छींकने या खांसने पर मुख में कपड़ा या मास्क जरूर होना चाहिए, यानी एयर ड्रॉप्स बाहर ना जाएं, जिससे कि दूसरे व्यक्ति भी संक्रमित हो जाए, ठीक है ना। तो ये श्वसन संबंधित दोनों रोग हैं जो वायु के माध्यम से, जो एयर ड्रॉप्स निकलती हैं खांसने या छींकने पर, उसके माध्यम से ये एक दूसरे में फैलते हैं। डिप्थीरिया जो है ये फैलता है कॉर्नेबैक्टीरियम डिप्थीरी, कॉर्नेबैक्टीरियम डिप्थीरी नामक जीवाणु। और जो कुकर खांसी है वो बॉर्डीटेला पॉस्टिस, बॉर्डीटेला पॉस्टिस नामक जीवाणु के द्वारा कुकर खांसी होती है। दोनों रोग बच्चों में होते हैं, मोस्टली, मुख्यतः ये बच्चों के रोग हैं, बच्चों में ये उत्पन्न होते हैं। इसीलिए बच्चों को सर्दीली जगहों से रोकना चाहिए और स्वच्छ हवा में रखना चाहिए, यानी कि हवा में कोई भी इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए।